तुम्हारा खाली मीटर बदले आए हैं तो मीटर का पैसा लगवाई मेहनताना ले रहे हैं, बाकी इनका बिल उनसे कोई मतलब ना है। ठीक हाँ, ना बिल उल इनका दिहो कि मेहनताना 200 रुपया, कोई से 150 रुपया, कोई से 300 रुपया ऐसे ले लेते मेहनताना। इनका पैसा पड़े के राधे इतना ही है। वह जब हम कहें इनसे तो कहते हैं यार भाई कुछ दवाई दो, 100 दवाई में 50 रुपया दे दें। ठीक है हाँ, और